राधे राधे दोस्तों, आज की क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए क्योंकि आज मैं हिंदी टाइपिंग और साथ में इंग्लिश टाइपिंग के स्पीड के बारे में बताने वाला हूं। तो आज हम लोग जानेंगे उसके टिप्स, और उसके जो टिप्स है लगभग 11 टिप्स है, तो उसे आपको फॉलो करनी है। फर्स्ट रूल है आपका, अपने नाखून काट के रखें। जब भी आप टाइपिंग करते हो तो अगर आपकी नाखून बड़े होते हैं तो उससे प्रॉब्लम क्या होती है कि आप जो की प्रेस करना नहीं चाहते वो भी की साथ में प्रेस हो जाती है। सेकेंड रूल है, टाइपिंग करते समय अपने हाथ हमेशा कीबोर्ड के ऊपर रखें। आपको कीबोर्ड के नीचे नहीं रखनी है, हमेशा टाइपिंग करते समय आपकी जो फिंगर की पोजीशन है वो जस्ट ऊपर होनी चाहिए। थर्ड रूल है आपकी, टाइपिंग करते समय कीबोर्ड को ना देखें। इससे प्रॉब्लम क्या होगी कि आपकी जो स्पीड है वो बहुत घट जाएगी। फोर्थ रूल है आपका, आपकी जो नजरें हैं वो हमेशा स्क्रीन पे होना चाहिए, ना कि कीबोर्ड पे। फिफ्थ रूल है आपका, बॉडी की पोजीशन। तो बॉडी की पोजीशन देखो आपकी कैसे होनी चाहिए। यहाँ पे देख रहे एक बंदा है और एक यहाँ बंदी है, तो बंदी की जो पोस्चर है वो सही है और ये जो बंदा ऐसा बैठा हुआ है, आपको बेंड होके नहीं बैठना है और एकदम स्ट्रेट होना चाहिए, और जो आपकी आई है वो कांटेक्ट होना चाहिए स्क्रीन के साथ। ठीक है, तो मतलब यहाँ पे कौन सही है, ये बंदी, ना कि ये बंदा। अब ये 6 रूल पढ़ो आप। एक बार में 15 मिनट से ज्यादा आपको टाइप नहीं करनी है। इससे हुआ क्या कि आप फ्रस्ट्रेट हो जाओगे, आपको लगेगा कि भाई मेरी स्पीड बहुत कम हो गई है, अब मेरे से कुछ नहीं होगा। तो आपको क्या करना है, ब्रेक लेना है, ब्रेक लो और आराम से टाइप करो। 7th रूल है आपकी, बैक स्पेस का उपयोग कम से कम करें। बैक स्पेस आपका बहुत बड़ा रोल निभाता है आपके जो टाइपिंग स्पीड उसको कम करने के लिए। ठीक है, तो जैसा होता है क्या कि आपकी जो एक्यूरेसी है उसे भी आपको घटा देती है। तो हमेशा याद रखें कि बैक स्पेस का उपयोग कम से कम करें, और बहुत सारे एग्जामिनेशन में बैक स्पेस का उपयोग होता ही नहीं है, तो आप इसे ऐसा सोच लो कि बैक स्पेस कीबोर्ड में है ही नहीं। 8 रूल है यहाँ पे, एक पैराग्राफ को तब तक टाइप करें जब तक आपको कॉन्फिडेंस ना आ जाए। 9th रूल यहाँ पे देख रहे हो, घबराहट में टाइप ना करें, लंबी सांस लें और आराम से टाइप करें। लंबी सांस हमेशा आपको हर चीज में हेल्प करती है, तो आपको टाइपिंग में भी हेल्प करेगी, तो आराम से टाइप करें, घबराए मत। 10th रूल है, जिस फिंगर से आपको टाइप करनी है उस फिंगर से दूसरे की को टाइप नहीं करनी। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो कि फिंगर की पोजीशन कहाँ कहाँ पे रहती है, ASDF में, और GH को छोड़ के JKL और सेमीकोलन। इस की से आपको दूसरे की में अपनी फिंगर की पोजीशन नहीं रखनी है, इसे हमेशा इसी की पे रखनी है और दूसरे की पे नहीं रखनी है। और आप ये देखना कि ये जो फिंगर है कौन कौन सी फिंगर ये बनी हुई थी, इस फिंगर से आपको AQ, 1 और Z टाइप करनी है। तो इसमें कलर वाइज दिखाया गया है कि कौन सी फिंगर किस की के लिए बनी हुई है, तो इसे आप फॉलो जरूर करना। अब मैं आपको बताता हूँ हिंदी टाइपिंग के लिए और इंग्लिश टाइपिंग के लिए कि कौन सा वाक्य को आपको टाइप करनी है। हिंदी टाइपिंग के स्पीड के लिए आपको इस दोनों वाक्य को टाइप करनी है। इसमें आपको सभी हिंदी के लेटर मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आप जैसे देख रहे हो 2 वाक्य है। पहला वाक्य है, ऋषियों को सताने वाले दुष्ट राक्षसों के ज्ञानी राजा रावण का सर्वनाश करने वाले विष्णु अवतार भगवान श्री राम अयोध्या के महाराज दशरथ के बड़े सुपुत्र थे। और सेकेंड वाक्य आपको टाइप करनी है, गंगा के किनारे अमरूद और आम के पेड़ों के छाए में बैठे ऊंट के पास खड़े ऐरावत नामक चंचल हाथी ने पंकज का फूल उठाकर होते में रखे गणेश की मूर्ति के शीर्ष पर डाला और चिंगाड़ उठा, और ईख का गट्टर सूंड से उठाकर मुंह में डालकर इत्मीनान से चबाने लगा, जिसे देखकर झांझर ढोल मजीरे जोर से बजने लगे, पटाखों के धमाके हुए और भक्त गणों ने ओम नमो शिवाय की गुहार से सारे क्षेत्र को गुंजा दिया और थाली में सिक्के डाल दिए। इस दोनों वाक्य को आपको तब तक टाइप करनी है जब तक आप कॉन्फिडेंस लेवल आपकी हाई नहीं हो जाए। तो आप एकदम रिलैक्स होना, और ये दोनों जो सेंटेंस मैंने दिया है उसे आपको टाइप करनी है। अब हम लोग बात करेंगे इंग्लिश टाइपिंग की स्पीड को कैसे बढ़ाए। तो आपने अभी तक जितने भी रूल पढ़ा है वो सभी इंग्लिश टाइपिंग के लिए भी था और साथ में हिंदी टाइपिंग के लिए। इंग्लिश के लिए आपको इस सेंटेंस को टाइप करनी है, द क्विक ब्राउन फॉक्स जंप्स ओवर द लेजी डॉग। द क्विक ब्राउन फॉक्स जंप्स ओवर द लेजी डॉग। इसे आपको टाइप करनी है। इसमें आप देखो कि जितने भी अल्फाबेट के लेटर है इसमें से भी आपको मिल जाएंगे A से Z तक। तो इसे आपको टाइप करनी है। और इंग्लिश के लिए अलग से मैं वैसे बताऊंगा कि आपको इंग्लिश में और तेजी से स्पीड कैसे बढ़ानी है। वैसे मैं इंग्लिश की क्लास में आपको बताऊंगा कि आप इंग्लिश की टाइपिंग और कैसे अपनी इम्प्रूव कर सकते हो। तो आज की क्लास में इतना था कि आज की हिंदी और इंग्लिश की टाइपिंग कैसे आप स्पीड बढ़ाएं, और उसके जो मेन जो वाक्य मैंने दिया है उसे आपको टाइप करनी है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब जरूर करना,
और ये जो मैंने रूल्स बताए हैं इसे आप जरूर फॉलो करना और आपकी स्पीड देखना कि बहुत तेजी से बढ़ेगी। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं डिमांड करता हूँ इस वीडियो के लिए 40 लाइक के लिए, तो देखता हूँ कि 40 लाइक हो पाती कि नहीं।